الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين المهديين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين کچھ کہنے اور سننے سے پیشتر جھوم جھوم کر بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیۂ درود و سلام پیش کریں اور پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و حبیبنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میری تقریر کا عنوان ہے امام احمد رضا اور تحفظ ناموس رسالت. اس موضوع پر بولنے کے لیے بہت وقت چاہیے اور وقت کی یہاں بہت قلت ہے، اس لیے میں اشارہ کرتے ہوئے بڑی تیزی کے ساتھ اپنی گفتگو کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کروں گا. حضور قائد ملت جانشین تاج الشریعہ حضرت علامہ مفتی محمد اسجد رضا خان صاحب قبلہ دامت فیوضہم کی سرپرستی میں آج کا یہ عظیم الشان اجلاس جو امام احمد رضا کانفرنس کے نام سے منعقد ہے، دنیا کے خطے سے، ہندوستان کے ہر حصے سے مسلمان یہاں جمع ہیں. امام احمد رضا فاضل بریلوی نے تحفظ ناموس رسالت کے حوالے سے جو عظیم کارنامہ انجام دیا ہے، اس کی طرف اشارہ کرنے سے پہلے میں اس بیک گراؤنڈ کو، اس ماحول کو، اس پس منظر کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جس ماحول میں امام احمد رضا نے آنکھیں کھولی، جس ماحول میں امام احمد رضا نے جنم لیا اور مسند ارشاد پر متمکن ہوئے. زمانہ یاد رکھیں، جب انگریزوں نے ہندوستان کی سرزمین پر قبضہ کر لیا، دلی پر انگریزوں کی حکومت قائم ہو گئی اور دلی کے لال قلعہ پر انگریزوں کا پرچم لہرانے لگا، تو اس وقت انگریزوں کو یہ خطرہ محسوس ہوا کہ اقتدار ہم نے مسلمانوں سے چھینا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ مسلمان متحد اور متفق ہو کر ہمارے اوپر حملہ آور ہو جائیں اور ہمارے ہاتھ سے اقتدار چلا جائے. اس لیے انگریزوں نے ایسے مولویوں کو تلاش کرنا شروع کیا جو زبان سے نبی کا کلمہ پڑھیں مگر ان کے دل میں نبی کی نفرت و عداوت ہو. ان لوگوں کی نگاہ انتخاب مولوی اسماعیل دہلوی پر جا کر ٹکی. مولوی اسماعیل دہلوی کے ضمیر کو، اس کے ایمان کو خریدا اور پیسہ دے کر ایک ایسی کتاب لکھوائی جس نے ہندوستان کے مسلمانوں کو دو حصوں میں بانٹ دیا. اس رسوائے زمانہ کتاب کا نام ہے تقویت الایمان، جس میں ایک دو نہیں درجنوں کفریات مذکور ہیں. اسماعیل دہلوی نے اپنی کتاب تقویت الایمان میں اللہ و رسول کی شان میں سخت گستاخیاں کیں، انبیاء اور اولیاء کو چمار سے زیادہ ذلیل اور ذرۂ ناچیز سے کمتر لکھا. اپنے رسالہ یکروزی میں اس نے لکھا، خدا تعالی جھوٹ بول سکتا ہے. اپنی کتاب صراط مستقیم میں لکھا، رسول خدا کا نماز میں خیال لانا اپنے بیل اور گدھے کے خیال میں ڈوب جانے سے بدرجہ بدتر ہے. جب یہ کتاب دلی کی سرزمین پر چھپی، اور یہ بھی سن کر آپ حیرت کریں گے کہ اس کتاب کو لکھوانے والے انگریز ہیں، چھپوانے والے انگریز ہیں اور پورے ہندوستان میں مفت تقسیم کرنے والے انگریز ہیں. آخر انگریزوں کو اس کتاب سے کیسی محبت تھی؟ انگریز اس کتاب کو کیوں چھاپ رہا ہے، تقسیم کر رہا ہے؟ اس لیے کہ انگریزوں کا مقصد تھا کہ مسلمانوں کو دو حصوں میں بانٹ دیا جائے. جب دلی کی سرزمین پر یہ کتاب چھپی، پورے دلی میں آگ لگ گئی،
उस दौर के उलमाए अहले सुन्नत ने खुलकर इस्माइल देहलवी का रद्दे बली किया। देहली की जामे मस्जिद में मुनाजरा हुआ और इस्माइल देहलवी को शिकस्त फाश हासिल हुई। 17 अकाबिर उलमाए अहले सुन्नत ने इस्माइल देहलवी के खिलाफ कुफर का फतवा लिखा और इमामुल मुतकल्लमीन अल्लामा फजल हक खैराबादी ने इस्माइल देहलवी के रद्द में तहकीकुल फतवा फी इब्तालित तगवा और इम्तनाउन नजीर जैसी अजीम शान किताब तहरीर फरमाई। खुद इस्माइल देहलवी के चचाजाद भाई अल्लामा मोहम्मद मूसा ने हुज्जतुल अमल फी इब्तालिल हयल और मौलाना शाह मखसूसुल्ला देहलवी ने मुईदुल ईमान दर रद्द तक़वियतुल ईमान तहरीर फरमाई। उस दौर के तमाम अकाबिर उलमाए अहले सुन्नत ने अपनी बिसात और अपनी कुव्वत के मुताबिक इस्माइल देहलवी के फितने को कुचलने की कोशिशें की। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, तक़वियतुल ईमान किस सन में लिखी गई? 1240 हिजरी में लिखी गई और आला हजरत इमाम अहमद रजा उसके 32 साल के बाद बरेली की सरजमीन पर पैदा होते हैं। जो लोग ये कहते हैं इमाम अहमद रजा ने मुसलमानों को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया, इमाम अहमद रजा ने मुसलमानों को आपस में लड़ा दिया, मैं उनसे कहना चाहता हूं कि जब तक़वियतुल ईमान लिखी गई और पूरे हिंदुस्तान में आग लग गई, उस वक्त अभी इमाम अहमद रजा पैदा भी नहीं हुए थे बल्कि 32 साल के बाद बरेली की धरती पर पैदा हो रहे हैं। इसलिए सच्चाई यह है कि मुसलमानों को लड़ाने का काम इमाम अहमद रजा ने नहीं किया बल्कि इस्माइल देहलवी ने किया। जी बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। जब यह किताब छपी पूरे हिंदुस्तान में आग लग गई। उसके बाद मौलवी कासिम नानौतवी ने तहजीरुन्नास नाम से एक किताब लिखी जिसमें अकीदा खत्म नबूवत का इनकार किया, खातमुन नबीयीन बमाना आखिरुल अंबिया मानने से इनकार किया, उसको अवाम का ख्याल बताया। जबकि रसूल पाक सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बताया है कि मैं खातमुन नबीयीन हूं, मेरे बाद कोई नबी आ ही नहीं सकता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने खातमुन नबीयीन का माना आखिरुल अंबिया बयान फरमाया है। लेकिन उसी किताब में मौलवी कासिम नानौतवी ने साफ लफ्जों में लिखा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी कोई नबी पैदा हो जाता है तो आपकी खातमियत में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अकीदा खत्म नबूवत का इनकार मौलवी कासिम नानौतवी ने किया और जो अकीदा खत्म नबूवत का इनकार करे, लाख नमाजें पढ़े, रोजा रखे, हर किस वो मुसलमान नहीं हो सकता। इमाम काजी अयाज फरमाते हैं, मल्लम यातकिल अन्न मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरुल अंबिया फलैसा बिमुस्लिम लिअन्नहु मिन अज़्ज़रूरियात, जिसका ये अकीदा हो कि हुजूर अलैहि सलाम खातमुन नबीयीन है वो मुसलमान ही नहीं है, क्योंकि हुजूर अलैहि सलाम का खातमुन नबीयीन होना ये जरूरियात दीन में से। तक़वियतुल ईमान के बाद तहजीरुन्नास, तहजीरुन्नास के बाद बराहीन कातिया। बराहीन कातिया जब लिखी मौलवी खलील अहमद अम्बेठवी ने तो उसमें उन तमाम मामूलात अहले सुन्नत को जो सदियों से मुसलमानों के दरमियान राइज थे, नाजायज हराम कुफर और शिर्क लिखा, यहां तक के मीलादे पाक को कन्हैया के जन्मदिन से तशबी दी, खाने पर फातिहा पढ़ते वक्त कुरान की आयतें और सूरतें पढ़ने को वैध पढ़न से ताबीर किया, यहां तक के शैतान मलून के इल्म नापाक को रसूल पाक के इल्म से बढ़ा दिया। जब यह किताब छपी पूरे हिंदुस्तान में इस्तराब और बेचैनी की कैफियत पैदा हुई। अभी ये इस्तराब और बेचैनी दूर नहीं हुई थी कि देवबंदियों के कुतुबुल इरशाद इमाम रब्बानी मौलाना रशीद अहमद गंगोही ने एक फतवा लिखा जिसमें साफ लफ्जों में लिखा वो कुए किस्ब का माना दुरुस्त हो गए। मतलब यह हुआ कि अल्लाह ताला माजल्ला झूठ बोल चुका। और आगे लिखता है कि इसके कायल की तफसीक और तजलील नहीं होनी चाहिए, वो अहले सुन्नत से खारिज नहीं है, उसके लिए कोई सख्त कलमा नहीं बोलना चाहिए। अभी यह किताब आग ही लगा रही थी कि मौलवी अशरफ अली थानवी ने हिफ्जुल ईमान के नाम से किताब लिखी और नबी के इल्म को चौपायों और पागलों से तशबीह देकर रसूल पाक की शान में सरी गुस्ताखी की। यह किताबें छप रही थी, हिंदुस्तान में आग लगी हुई थी, ऐसे माहौल में जरूरत थी कि एक ऐसा मुजद्दिद तशरीफ लाए जो इन तमाम बातिल फिरकों का मुकाबला करे। अल्लाह की रहमत ने इस तजदीदी कारनामे के लिए किसी और का नहीं इमाम अहमद रजा का इंतखाब फरमाया। इमाम अहमद रजा बरेली की धरती पर पैदा हुए और तने तरह तमाम बातिल फिरकों का मुकाबला।
बेशक बेशक सुभान अल्लाह। इमाम अहमद रजा ने तहफुज़े नामूसे रिसालत के हवाले से जो अजीम कारनामा अंजाम दिया है, रहती दुनिया तक उसे फरामोश नहीं किया जा सकता। अल्लामा फजल रसूल बदायूनी ने अकायद और कलाम पर एक किताब लिखी जिसका नाम अल मुअतकदुल मुंतकद है। आला हजरत इमाम अहमद रजा ने 1320 हिजरी में अरबी जबान में उस पर हाशिया लिखा और उसका नाम है अल मुअतमदुल मुस्तनद, और उसमें तमाम बातिल फिरकों का रद्द बलीग फरमाया, खुसूसियत के साथ उलमाए खमसा के अखवाले कुफरिया को बयान करने के बाद आला हजरत इमाम अहमद रजा ने नाम बनाम इनकी तकफीर फरमाई। जब 3 साल के बाद 1323 हिजरी में बगैर किसी साबका इरादे के बातनी कशिश की बुनियाद पर आला हजरत इमाम अहमद रजा अचानक ज़ियारत हरमैन तैयबैन के लिए तशरीफ ले जाने लगे तो अल मुअतमदुल मुस्तनद का वो हिस्सा जो उलमाए खमसा की तकफीर से मुताल्लिक था उस हिस्से को अपने साथ लिया। मक्का मुकर्रमा मदीना मुनव्वरा पहुंचने के बाद उलमाए हरमैन तैयबैन की खिदमत आलिया में अपने फतवे को पेश फरमाया और उन तमाम उलमा ने आला हजरत के फतवे की तस्दीक फरमाई और साफ लफ्जों में लिखा कि इन अकवाल के कायलीन काफिर और मुर्तद हैं, उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, और जो उनके अकवाल कुफरिया पर मुत्तला होकर उनको मुसलमान माने या उनके कुफर अजाब में शक करे वो भी काफिर और मुर्तद है। आला हजरत इमाम अहमद रजा के फतवे की ताइद और तस्दीक हो गई। वहां के उलमा ने उस पर तकरीजें लिखी, आला हजरत की शान में बड़े ऊंचे ऊंचे जुमले और अरकाब लिखे। आला हजरत जब 1324 हिजरी में हज से वापिस आए तो उन्हीं तस्दीकात को जमा करके हुसामुल हरमैन के नाम से एक अजीम शान दस्तावेज हिंदुस्तानियों के सामने शाये फरमा दी। हुसामुल हरमैन सिर्फ आला हजरत की किताब नहीं, वो तलवार है कि सुबह कयामत तक गुस्ताखों का सर इसी तलवार से कलम होता रहे। आज हमारे उलमा रद्दे वहाबिया से जबान को रोक रहे, बेशतर उलमा रद्दे वहाबिया से भाग रहे। कहीं ऐसा न हो कि लोग फसादी कहें, कहीं ऐसा न हो कि लोग झगड़ालू कहें, कहीं ऐसा न हो कि हमारी मकबूलियत के ग्राफ नीचे आ जाए, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि रद्दे वहाबिया से मकबूलियत घटती नहीं है, बढ़ती है। आला हजरत इमाम अहमद रजा के जमाने में बेशुमार उलमा और फुकहा और मशाइख थे, लेकिन सबसे ज्यादा बातिल फिरकों का जिस शख्सियत ने रद्द फरमाया है वो आला हजरत इमाम अहमद रजा है, और उसी रद्दे वहाबिया का नतीजा है कि आज दुनिया के कोने कोने में आला हजरत का नाम लिया जा रहा है, आला हजरत का सलाम पढ़ा जा रहा है, और मसलक आला हजरत का परचम पूरी दुनिया में लहरा रहा है। एक आखिरी बात अर्ज करके मैं रुखसत हो जाऊं। बहुत अच्छा हजरत। जो लोग रद्दे वहाबिया से अपने आप को पीछे करते हैं वो सुने, रद्दे वहाबिया करने से अल्लाह की बारगाह से और नबी की बारगाह से वो इनाम मिलता है कि हम और आप उसका तस्वीर नहीं कर सकते। मक्का मस्जिद हैदराबाद में वाके है, बहुत पुरानी मस्जिद है। उस मस्जिद के साबिक खतीबो इमाम पीर सैयद मोहम्मद बगदादी कादरी नक्शबंदी खालिदी रिफाई हैदराबादी सुम्मा मदनी, इतनी सारी नस्बतें उनके साथ लिखी हुई है। और ये वाकया कहां लिखा हुआ है? मकामाते खैर सफा 116 के हाशिए पर यह वाकया मजकूर है। शारह बुखारी अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद शरीफुल अमजदी ने अपनी किताब मुनसिफाना जायजा में इस वाकये को कोट भी फरमाया। जब मौलवी अशरफ अली थानवी ने हिफ्जुल ईमान लिखी पूरे हिंदुस्तान में आग लग गई, हैदराबाद में भी इख्तलाफ पैदा हुआ। पीर सैयद मोहम्मद बगदादी अपनी मस्जिद से बाहर निकल रहे थे, आपके कुछ मुक्तदियों ने हिफ्जुल ईमान आपकी खिदमत में पेश की और कहा हुजूर इसका सफा 7 सफा 8 का मुताला फरमाने और बताएं कि यह किताब सही है कि गलत है, बताएं कि यह इबारत कुफरी है या इस्लामी है। पीर सैयद मोहम्मद बगदादी ने उस किताब का मुताला फरमाया और पलट कर मस्जिद में गए, अपने मुक्तदियों को जमा फरमाया और उन मुक्तदियों के सामने हिफ्जुल ईमान का रद्द बलीग फरमाया, उसकी कुफरी कबाहतों को बयान फरमाया और साफ में लिखा इसका कायद
हरगिज हरगिज मुसलमान नहीं हो सकता। कुछ ही दिनों के बाद मौलवी अशरफ अली थानवी भी हैदराबाद पहुंचे हुए थे, मक्का मस्जिद में नजर आ गए, फिर सैयद मोहम्मद बगदादी की नजर पड़ी, फिर आप मस्जिद में पलट कर गए और अपने सारे मुक्तदियों को जमा फरमाया और उन मुक्तदियों के सामने मौलवी अशरफ अली की मौजूदगी में हिफ्जुल ईमान की कुफरियात को बयान फरमाया और मौलवी अशरफ अली थानवी के कुफर और इर्तिदाद का ऐलान फरमाया। आपके दो दो मर्तबा तकरीर कर देने से हैदराबाद में आग लग गई। मौलवी कासिम नानौतवी के बेटे हाफिज अहमद, जो उन दिनों दारुल उलूम निजामिया के मुहतमिम और नाज़िम थे, मौलाना अनवरुल्लाह शाह फारूकी के ताल्लुकात दोनों तरफ के उलमा के थे, उन्होंने उनको बुलाया था, नाज़िम बनाया था, उन्होंने अपने घर पे मीटिंग की। हैदराबाद के बड़े बड़े उलमा जमा हुए, फिर सैयद मोहम्मद बगदादी भी बुलाए गए, आप भी तशरीफ ले गए, मौलवी अशरफ अली थानवी भी वहीं पर मौजूद थे और कहा गया उलमा इस किताब के बारे में अपनी अपनी राय को पेश करें। यके बाद दिगरे उलमा उठते रहे, अपनी राय पेश करते रहे, आखिर में पीर सैयद मोहम्मद बगदादी खड़े हुए और उन्होंने अशरफ अली थानवी की मौजूदगी में हिफ्ज़ुल ईमान का रद्दे बली फरमाया और साफ लफ्जों में फरमाया, इस इबारत से बुए ईमान नहीं बुए कुफ्र आ रही। जब पलट कर घर गए, रात को सोते हैं तो नसीबा बेदार होता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके ख्वाब में तशरीफ लाए, नबी के चेहरे पर तबस्सुम है, खुशी के आसार हैं, अल्लाह के नबी मुस्कुरा रहे हैं। पूछते हैं पीर सैयद मोहम्मद बगदादी, या रसूल अल्लाह बहुत खुश नजर आ रहे हैं। रसूल पाक ने फरमाया कि तुमने उस कुफरी इबारत की जो कबाहत बयान की, इसी बुनियाद पर मैं बहुत खुश हूं। मांगो, क्या मांगते हो, तुमको दिया जाएगा, अपनी तमन्ना पेश करो, तुम्हारी तमन्ना पूरी की जाएगी। पीर सैयद मोहम्मद बगदादी ने कहा, हौद मेरी तो ही तमन्ना है कि जो जिंदगी बची है वो मदीना मुनव्वरा में बसर हो जाए और जब मैं मरूं तो जन्नतुल बकी में दफन होने का मौका मिले। अल्लाह के नबी ने फरमाया, तुम्हारी दोनों इल्तिजाएं कबूल की गई। चंद दिनों के बाद पीर सैयद मोहम्मद बगदादी मदीना शरीफ तशरीफ ले गए और तकरीबन 10 साल तक मदीना मुनव्वरा में बाहयात रहे और जब आपका विसाल हुआ तो जन्नतुल बकी में दफन होने का मौका मिला। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, नामूसे रिसालत पर चोट देने वाली सिर्फ एक किताब की तरदीद फरमाई तो बारगाहे रिसालत में मकबूलियत का ये मकाम है और इमाम अहमद रज़ा पूरी जिंदगी नामूसे रिसालत पर हमला करने वालों से मुकाबला करते रहे, उनके खिलाफ फतवे लिखते रहे, किताबें लिखते रहे, पूरी जिंदगी इमाम अहमद रज़ा ने रद्दे वहाबिया में सर्व की है तो इमाम अहमद रज़ा का बारगाह मुस्तफा में क्या मकाम और मर्तबा होगा, हम और आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। बेशक सुभान अल्लाह सुभान। आप कह रहे हैं कि इमाम अहमद रजा ने नामूसे रिसालत के हवाले से क्या खिदमत अंजाम दी। इमाम अहमद रजा की तसनीफात नामूसे रिसालत के लिए है, इमाम अहमद रजा के फतवे नामूसे रिसालत की हिफाजत के लिए है। इमाम अहमद रजा हम लोगों की तरह पूरे मुल्क में घूम घूम कर तकरीर नहीं करते थे, लेकिन साल में दो चार मरतबा जो तकरीर फरमाते थे वो भी नामूसे रिसालत के लिए। इमाम अहमद रजा जो शायरी कर रहे हैं वो भी नामूसे रिसालत के लिए। इमाम अहमद रजा किसी को इनाम दे रहे हैं नामूसे रिसालत के लिए। इमाम अहमद रजा किसी से दुश्मनी कर रहे हैं तहफुज़े नामूसे रिसालत के लिए। गोया इमाम अहमद रजा के जिंदगी का एक एक लम्हा नामूसे रिसालत के तहफुज के लिए वक्त था, उनकी जिंदगी का एक एक मोमेंट पुकार रहा है, उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गए से काम, लिल्लाहिल हम मैं दुनिया से मुसलमान गया। वाखरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।